तो कैसे हो भाई लोग, आजकल के जेनजी बच्चे इसको तो अच्छे से जानते होंगे। ये तो अभी आए हैं मार्केट में। इनसे पहले भी एक महिला रहा करती थी जिसने संगीत का सत्यानाश कर रखा था, और वो थी संगीत का सत्यानाश करने वाली ढिंचैक पूजा, जिसने वापस से कमबैक कर लिया है। स्वैग मेरा स्टाइल है, किलर मेरी स्माइल है, गाड़ी 50 लाख की स्पीड 100 माइल है। स्वैग मेरा स्टाइल है, किलर मेरी स्माइल है। हाँ भाई, इसकी स्माइल तो किलर है। इंसान तो छोड़ो, कुत्ता ने अगर रात में इसकी स्माइल और गाते हुए सुन लिया तो रात में वो भी घूमना बंद कर देगा। गोली मारूं हाथ से, जेब में रखी वाइन है, घड़ी 9 लाख की, टाइम में। अरे दीदी, कहाँ है तुम्हारी 15 लाख वाली घड़ी? हमें तो सिर्फ चोर बाजार से खरीदी हुई चूड़िया दिख रही है।